मैं वहीं तक छोड़ देता ना, ऑफिस तक। हाय कर दे अपने यूट्यूब फैमिली को, हाय कर दे। दोस्तों ये ना काफ़ी कमज़ोर होता है। तो वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। फर्स्ट ऑफ ऑल आप सभी का फिर से मेरे चैनल में स्वागत है। आज तारीख 18 हो गया, बोले तो कल का आपने वीडियो देखा था, घर वाला ही था, घर से रिलेटिव जो हुआ कल मैंने आपको दिखा दिया। आज से फिर अगला नया ब्लॉग है। ऑफ रोड में यही डर रहता है इसका, कहीं किसी से ठुक ना जाए गाड़ी वाले से। और आज के दोस्तों ब्लॉग में यही है कि दोस्तों अभी तो मैं जा रहा हूँ, वैसे छोटी बहन को भी छोड़ के आ गया, वो मैंने डाला नहीं क्योंकि दोस्तों मेरा डेली का रूटीन यही है ये कि दोस्तों अब दूसरी छोटी बहन को जो जॉब करती है उसको छोड़ के आएंगे। और आज का ब्लॉग वीडियो में बने रहता चल जाएगा क्या क्या होगा आज के ब्लॉग में, क्योंकि मैं अपडेट नहीं दे सकता, कोई पता नहीं है मेरा मूड का भी, करूँ ना करूँ, तो इसलिए वीडियो में बने रहना। दोस्तों देख रहे हो जाम ही मिल गया, जाम। अब कितना टाइम है, आधा घंटा है तेरे पास बस, मैं वहीं तक छोड़ देता ना ऑफिस तक। फाइनली दोस्तों ऐसा करता हूँ, बहन को ऑफिस तक छोड़ के आ जाता हूँ मैं, होने लो हो गया तो दोस्तों आप लोगों को ना मैं काका जी में मिलता हूँ, ठीक है। बहन को जो है करानी प्लाजा पे छोड़ दिया है। पे देखो ये रेड लाइट ना जो है ग्रीन लाइट हो रखी है, ठीक है, मतलब जाने का ही रूट है अभी। तो बंदा एक क्या है जबरदस्ती जो है अपना बाइक लेकर आता है, ये देखो। और इसमें ये बताओ गलती किसकी है। दोस्तों आप लोगों को ना यहाँ पे थोड़ा चेंजेस दिखेगा, ये देखिए मेन रोड पे जो है अभी आरसीसी हो रखी है अपने टेढ़खंड में, ठीक है। अब यहाँ से हम लेफ्ट लेके अंदर से निकलते हैं सीधा सूरजकुंड के आसपास। चलो दोस्तों आप लोगों को सीधा घर में मिलते हैं। फाइनल दोस्तों घर में आया हो तो काफ़ी देर हो गया था, मैं घर में ना सो गया था और अब नींद खुल गया, मतलब खुल तो 1 बजे गया था। मैं खा पी के कुल्ला उल्ला करके फ्रेश हो गया, तब आप जाके महाशय के साथ बैठा हूँ। ये महाशय का एक गंदी आदत, कल पूरे दिन सोता रहा, ये रात भर जगता रहा, और ये देखो कैसे करके देख रहा है। विवेक वन सेकंड आपको मैं इसका चेहरा देखा। हाय कर दे अपने यूट्यूब फैमिली को, हाय कर दे, हाय कर दे बाबू अपने यूट्यूब फैमिली को, हाय कर दे, हाय कर दे। हेलो पब्लिक, हाय। मैं अभी छोटा हूँ ना तो मेरे से बोला नहीं जाना है। ये दोस्तों जब ये ना मोबाइल को अपने आप को फेस में देखते हैं तो ये उसी चीज़ को देख रहा, कैसे देख रहा है, ये देखो कैसे देख रहा है, ये सोच रहा है मेरा जैसे कौन आ गया। सीधा हो जा, सीधा हो जा। एक तो यार दोस्तों मेरे ना यहाँ पे ये देखो, यहाँ पे ना घाव हो रखा है। अभी अपना हाथ ले जाकर मेरे यहाँ पे मार दे, बड़ी तेज से दर्द हो रहा है। इसका हाथ देख रहे हो, चलाने के लिए, हाथ चलाने के लिए ये देखो, ये देखो ऐसे हाथ करते हैं, ऐसे लेकर फिर मार, देख रहे हो, ये थारा भाई जोगिंदर बनता है। ये देखो, ये देखो, ये देखो, ये देखो, ये देखो, ये देखो। इसके कुछ कुछ फनी मोमेंट है, ये देखो, ये ऐसे ही पड़ा रहता है दोस्तों ना बाबू। ओए विवेक, विवेक थारा भाई जोगिंदर बन रहा है, कर रहा है, मेरा मुंह देखता है बस, ये काम रहेगा। अबे मेरे मुंह देख के जिंदगी भर कट जाएगी, यही काम रह गया। ये बहुत बड़ा अधेड़ी नींद वाला आदमी है, अधेड़ी नींद, रात को नींद खुल टूट जाती है, रात भर जागता रहता है। ये देखो, ये देखो, हाँ ये देखो, ये देखो। इसने मुंडी घुमा लिया। एक चीज दिखा देता हूँ, इसकी आदत देख लो, ये बंदा नजर चुराता है। ये देखो हाथ से ज्यादा पैर भी चलते हैं सीधा, ऐसी है दोस्तों सीन। पापा इसे पाँवजूरी बोलते हैं, मैं काड़ा बोलता हूँ, वैसे विवेक नाम है इसका, हमारा छोटा सा प्यारा सा काड़ा बाबू। चलो दोस्तों इसका तो ऐसे ही चलता रहेगा, और नॉइस आ रही तो उसे अवॉइड करना। और मिलते हैं, अगर कुछ नया करेंगे तो मैं आपको वो अपडेट डालूंगा। तो ऐसे करके आज पूरा दिन बीतेगा, तब शाम को जाके ब्लॉग एंड करेंगे जैसे कल एंड करा था। मिलते हैं आपको अगले नए जो चीज़ मैं करने जाऊँगा। तो अभी 3:55 हो रहा है। तो दोस्तों देखो कल है चाची का एग्ज़ाम, आज वैसे 18 तारीख आप लोगों को वैसे मैंने डेट बता दिया था सुबह। तो दोस्तों ऐसा है, गाड़ी हो गई काफ़ी गंदी, और इसमें से जो पीछे वाला जो पैनल है ना टूट गया है, क्रैक हो गया है। और अपने ये 2 मुस्टंडेस हैं, ये तोते, ये ऊपर दाना दे रखा है, दाना खाते नहीं है, ये शीशे भी दे रखा है, वो बीच वाले कटोरी में खाते नहीं है, बस टें चिल्लाता है। और ये वाला तोता, और इससे लड़ता है, इससे फाइट करता है, इसके पीछे पड़ा रहता है। तो मतलब जानवर भी आपस में लड़ते रहते हैं, जैसे इंसान भी वैसी है। ऐसा करता दोस्तों मैं नहाने जा रहा हूँ, क्योंकि नहाने जाने के बाद गाड़ी धुलाने के लिए चलते हैं, और गाड़ी धुलाते के साथ साथ कुछ और भी काम है, और आप लोगों को आज दिखेगा, ठीक ना। आपको अब सीधा मिलता हूँ नहा धोने के बाद। नहा लिया, अब कपड़ा पहन ले, और तुमको एक चीज़ दिखाऊँ, ये देखो ये प्राणी अब सो गया,
ये देखो आँख खोल खोल के देख रहा है, सो रहा है अंदर। ठीक है, मैं कपड़ा पहनता हूँ और आज हमारे भाई का दोस्तों मोटो ब्लॉगिंग का जो सेटअप है ना थोड़ा अलग होगा। वो देखने में आपको कैसा लगेगा कमेंट में ज़रूर बताना। जो आपको कई सारे एक्सेसरीज दिया था ना, तो उसमें चेस्ट वाला एक्सेसरीज आज यूज़ करेंगे और कैसा लगता है देखने में ज़रूर बताना। और आपको सीधा मोटो ब्लॉगिंग में मिलेंगे और बट उससे पहले आप उसे देख लें कि वो कैसे पहना जाता है और कैसे लगाया जाता है। वैसे आप लोगों को मैंने पहले अपडेट दिया कि कल गाड़ी बाहर जाएगी, दिल्ली में जाएगी, तो गाड़ी जो है आज धुलाने जा रहे हैं। धुलने के बाद कैसा दिखेगा और धुलने का शॉर्ट बोर्ड सब डालेंगे। और भी काम है उसमें, जो काम होगा मैं आप लोगों को दिखाते रहूँगा। 1 सेकेंड, मेरा जो एक्सेसरीज था वो आना, ये वाला एक्सेसरीज। और इसको जो है दोस्तों ऊपर करते हैं, तो इसको ऐसे पहना जाता है दोस्तों। ठीक है, और ऐसे करके इसमें ऐसे डाला जाता है। और इसको इसमें जो स्लीप पीछे लटक रही है वही सो ऐसे करके सीधा यहाँ पे अटैच करा जाता है, फिर ऐसा रहा जाता है। और इसमें हम अपना मोटो ब्लॉगिंग का सेटअप जो हम उसमें लगा रहे थे, बोले तो किस हेलमेट में, उसे हम इसमें डालेंगे। और आज जो मैं माइक यूज़ कर रहा हूँ, जिसका आप लोगों को मैंने अनबॉक्सिंग दिखाया था, और जिसका माइक जो है यहाँ पे आता है वो यूज़ करेंगे। सुबह जो पहना था जैकेट वो पहनेंगे, जिससे देखो मौसम चेंज हो रहा है दोस्तों। मैंने शाम को नहा लिया ना, कहीं तबीयत ख़राब ना होता है, बस इसी का डर है और किसी चीज़ का डर नहीं है। ये देखो कैसा दिख रहा हूँ, कमेंट में ज़रूर बताना। ये देखो ऐसा रहेगा। ये है अपना हेलमेट से ये माउंट निकालेंगे, इसको बढ़िया से कस देंगे और इसको ऐसे करके, गोप्रो होता तो वो नज़दीकी होता। ठीक है, अब ये मोबाइल है, मोबाइल के लिए ऐसा जुगाड़ बनाना ही पड़ेगा। तो अब ऐसा करके सीधा मोटो ब्लॉगिंग में मिलता है। फाइनली दोस्तों अपनी गाड़ी की कंडीशन ऐसी है और सामने से ऐसा है, और ये देख सकते हो इस साल ही हिल गई है। ठीक है, अब इसको जो है कराना है और साथ में ये लेके जा रहा हूँ दोस्तों, देख सकते हो, क्योंकि हो गया है दिक्कत। और वाइड और व्यू एंगल कैसा रहा पता नहीं, उसको थोड़ा सा और सेट करते हैं। नॉइस वॉइस आई तो उसे अवॉइड कर। थोड़ा सा सेक हो रहा होगा दोस्तों ना, वीडियो देखने में थोड़ा सा सेक हो रहा होगा, बट ऐसी है। अपने जा रहे हैं गाड़ी वाड़ी वॉशिंग कराने के लिए, और अभिषेक से जो है फ़ोन में बात हो गई है। और भाई क्या हाल है यार, इसको ना धो के ना लास्ट में ना दोनों का ना वो ब्रेक शू जो है ना उसको रैगमाल मार दो भाई, कल दिल्ली जाएगी ना गाड़ी। मैंने वो चेक कराया था, वो बोला तेरे को स्प्रिंग चेंज कराना पड़ेगा। वो जो स्प्रिंग नहीं है जो काट के छोटा करा था जुगाड़, बोला तो वो चेंज होने के बाद ही होगा। अभिषेक यार इसको ना जब खोलेगा ना, ये सीट वाला खोल दिया, मैं थोड़ा सा इसे चिपकाऊंगा यार। मैं वो चिपकाने वाला ला रखा हूँ, उसका जो टुकड़ा है ना यहाँ पे फंसा हुआ है यहाँ पे, मतलब सीट खोल दियो, ये खोल दियो, मैं ये चिपका लूँगा। अपनी गाड़ी धुल रही है। तो अगर आप लोगों को भी अगर गाड़ी वाड़ी अगर वॉशिंग और रिपेयरिंग कराना होगा तो मैं अभिषेक भाई का नंबर डाल दूँगा। ठीक है, इनसे बात करके आप लोग आराम से जा सकते हो। जो है कि यहाँ पे जो गाड़ी की जो सर्विसिंग है ना बहुत बढ़िया करता है ये भाई। ठीक है, तो आप लोग जब भी जाओ तो कॉल करके चले जाना दोस्तों। और जो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैं अभिषेक भाई का नंबर डाल दूँगा और आप वहाँ से कॉन्टेक्ट करके जा सकते हैं। क्या और तुम्हारे बाइक की बाइक देखो कैसी लग रही है, देखो कमेंट में ज़रूर बताना। ये देखो दोस्तों, यहाँ पे एक एक्सीडेंट ऐसा हो गया था कि कार वाला ने जो है ना ब्रेक मारी और छोटी बच्ची जो है साइड से एक साइकिल लेके जा रही थी, तो उसने अचानक गेट खोला। गेट खुलते के साथ ही लड़की जो है कीचड़ में गिर गई। ये है कि बंदा लड़की वहाँ पे गिर गई, ये है कि उठाना चाहिए उसे, तो ये बंदा और बहस कर रहा है। और बंदा ये पूरी तरह दारू पी रखा था और किसी की बात सुन नहीं रहा था। और जैसे तैसे वहाँ पे बंदे भीड़ इकट्ठे हो तो तभी यहाँ से गया। अरे छोटी वहाँ पे धो लो हाथ, वहाँ पे धो लो, आओ अभिषेक धुला दे बाबू। नंबर आता है कवर CG 1736। हाथ धो लो छोटी, वहाँ पे हाथ धो लाओ। छोड़ दो साइकिल, आई तो छोड़ दो, आप वहाँ पे जाके हाथ धो लाओ। आओ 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 जाओ आओ छोड़ो। अभिषेक पानी निकाल दो बाबू, बाल्टी में भर दो बाल्टी। सब गई चुकी है।
पर्दे खुल जाता है। मैं तो नए लगा दे रहने यार, अब तक नए लगा दे ये टूट गया यार, या मैं चिपका दूंगा ना, या थोड़ा खोल दे यार इसको यार, वो खोलने वाला याड़ा है क्या वाला दिखाना। ऐसा हो दोस्तों, मैं अभी ना घर तो आ गया, लेकिन ये है कि दोस्तों बीच में आप लोगों को ब्लॉगिंग नहीं मिली होगी। बीच में ऐसा हो दोस्तों, मेरी मोबाइल की मेमोरी फुल हो गई थी इसी कारण। और आते आते मैं दोस्तों जब दुकान में कुछ सामान खरीदने के लिए गया, तो देख रहे हो मेरा ये इसका हेलमेट माउंट का ये जो गोल वाला हिस्सा टूट गया, पनौती हो गया आज के दिन। और आपको जो है बाइक कल दिखाएंगे, और लेकिन जो है जो पैनल वाला था दोस्तों, मैंने आप लोगों को दिखाया था ना, वो टूट गया था। उसको भी मैंने चिपका के प्लस उसमें एक जो अलग से पेच लगा दिया जो खड़खड़ खड़खड़ आवाज़ ना करे। मेरे काफ़ी ब्लॉग में जो आप लोगों को देखा होगा, जब बाइक चलाता हूँ तो खड़खड़ खड़खड़ आवाज़ करता है। तो बाइक का जो कंडीशन है आपको कल दिखाएंगे, धुला उला के पॉलिश वॉलिश करा के। उसका जो है मेरे को टोटल खर्चा आया 370 के करीब का आया दोस्तों। ब्रेक वाला जो पैड होता है ना वो भी चेंज हो गया, और इधर का ब्रेक शू भी डल गया, 120 रुपये उसमें लग गया। उसमें सब कुछ जो भी है, और कल आपको सुबह सुबह बाइक का भी कवर कराएंगे। वाला माउंट जो है ना टूट गया, अब इसे जो है मेरे साथ से। अब दोस्तों देखो, ये फेविक्विक लाया हूँ, और फेविक्विक से आप चिपकाऊंगा। चिपकाते समय का व्यू आप टाइम लैप्स में एंजॉय करना दोस्तों। दोस्तों ये ना काफी कमजोर होता है। I grew up in a place where they told you what to chase, told you how to run the race. Every move was on the page, but I didn't like their way. Had to fight and misbehave, had to find a way to change, had to leave to find my way. Caught up in a daydream, I beat my mind up there almost daily. It's how I pass time, no opinions safely. It's how I understand what I want in this place, see. Cause everybody wanna tell you bad things, what could go wrong, what fame brings. But success is a finicky thing, and if you ain't sure, no, it'll never be. I don't wanna let myself down, myself down. I don't wanna let myself down, myself down. Run away, I don't have to plan it. I can go, change my fate, you won't understand it. All alone, that's okay, people I can't stand them. They don't want me to change, keep me where I'm standing. हाँ तो ये देखो, चलो जुगाड़ तो बन गया, और आप लोगों को अब कल मिलते हैं। गुड मॉर्निंग दोस्तों। और ऐसा करता हूँ, आप लोगों को अब सीधा नीचे ले जाता हूँ अपने गाड़ी का जो है ना, चारों तरफ से आपको उसका सिनेमैटिक शॉट में आप लोगों को उसको दिखाता हूँ, और वीडियो में बने रहना, ठीक है दोस्तों। You gotta focus on yourself, on your faith, on your dreams, on your mind, on your health, yeah. You gotta work, never tell, keep your head down, find what you love and excel, yeah. Push and pull and repel any hate, go create what you want, feel compelled, yeah. And once you finally get a taste of the race, you'll never look back once you felt that. Don't let somebody take your time and your worth, just focus on yourself first. Don't let somebody take your time and your worth, just focus on yourself first. Don't let somebody take your time and your worth, just focus on yourself first. Don't let somebody take your time and your worth, just focus on yourself first. सिनेमेटिक शॉट देख लिया होगा, वो कैसा गाड़ी दिख रहा है, एकदम एकदम ऐसा लग रहा है कि नया जैसा लग रहा है ना। तो
पॉलिश वॉलिश भी हुई थी साथ में। तो खर्चा लमसम मेरा 300 350 की 370 के करीब का खर्चा बैठ गया था। तो आप लोगों ने देख ही लिया होगा। तो कैसा लगा वीडियो में ज़रूर बताना, और चैनल पर नहीं हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना, और मिलते हैं अगले नए ब्लॉग में।